Meena ma'am, I think we should start now. Yes, sir. So some students have still not joined in, but we'll still start off, sir. Bilkul, bilkul. Theek hai, sir. Good morning, everyone. Once again, I hope I'm audible to all of you. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Good morning. Yes, I welcome all of you to the session of webinar on the topic how to make selection of the course or the stream after class 10th. I'm Mrs. Veena Chaubey, moderator for the session. Let me give a brief note about our school, Vishwanath Academy. As it is said, a curious mind is one which takes the world by surprise. Vishwanath Academy believes in that life is a continuous learning process and that education does not mean to learn everything as prescribed in the courses. Rather, education means learning by doing. Since the inception of the school on 24th April 2006 by our Honorable Chairman Sir Sri Markande Tiwari, the real task was to make children capable to explore and grow throughout their lives. Our director, Mr. Siddharth Tiwari, has successfully been able to accomplish the mission all along the years by providing all-round education to students. The school has been successful in creating talents upon striking for advancement in academic achievement. The school also nurtures students with good and proper attitude and values. The formal and informal curricula on language, mathematics, science, humanity, aesthetics, and physical development have developed students' multiple intelligence and aptitude for lifelong learning. The school offers countless opportunities for students to take part in all sorts of co-curricular activities and community service to broaden their exposure and insight. The achievements of the school do not come easy. The drive for excellence permeates deeply the school culture. At this session today, we aim regarding your subject selection after your class 10. We have with us today Ms. Shruti Tripathi. It is an honor to introduce her to you all. She's an academician with more than 15 years of professional experience. She's a qualified and certified image consultant, also a soft skills trainer and a career counselor. Certifications accredited by NABET, SQL, GCC, UCLA and Univariety, ICBI, Mumbai and Consul USA. She has worked with companies like Bennett and Coleman, Times, Vista Mind, Trounce Education and Times Pro for over 10 years. She is now pursuing a passion to work with students, graduates, working professionals to help them find their passion and interest in their career choices. She has successfully conducted training programs in many schools. To name a few, Army Public School, Sri Mata Vaishno Devi Shrine Board, Katra, and other more schools are there. She has a very dedicated team of associates who are highly educated, skilled, and experienced professionals. Now, may I request Ms. Shruti to begin with the session. Over to Ms. Shruti. Thank you so much, Veena ma'am, for kind words and very warm welcome to all the students. Good morning to you all. And I would like to first take the opportunity to thank Mr. Siddharth Tiwari for giving me this opportunity to come and interact with all the students of Vishwanath Academy. And I hope that I'm able to, you know, successfully answer all your queries and doubts, and hopefully you make a selection on the basis of some facts which we present to you today. So without, you know, taking more time, I think, ma'am, can I begin with the session now? Yes, ma'am, surely. So
Basically, the agenda for today is in this webinar that all of you are students of class 10th and you are at a stage where you need to make very important decision of selecting the right subjects, or we can call the right stream for your further education. So now when we look at it from a student's point of view, I can very well imagine that when we were at your age, then I think we went through the same dilemma, whether to go for arts, whether to go for science, whether to go for, commerce, and, you know, which subject combination would be good for me, which would be bad for me. Parents will tell you something, teachers will tell you something, your academic results will give you a different picture. So I understand it's not a very easy decision to make, but let's understand first that why it is important at this age to make the selection. Why are you doing it? Why you are not carrying on with the same set of subjects till what you have been studying so far? Right. Now, before I begin with that, I'll just take you through a snapshot of National Education Policy, which you must be aware was unveiled last year in 2020. Right. Now, lot of students, once they read about National Education Policy and its flexible, you know, policies which are coming in education system, everybody is very happy that, you know, now we can select any kind of subject, the streams are open and I have unlimited options now. So obviously that adds to more confusion here, because NEP was launched last year by our Honorable Prime Minister and the HRD Ministry, under which there were guidelines for next 10 years in which the education will take its, you know, the entire education plan has been changed from school to the college level, teaching, staff, and even, you know, other associated things. Ab, aapke liye us education policy mein class 10 students ke liye kya hai, wo hume samajhna bahut zaruri hai. Now, they have said ki children can opt from any subject, and there is no stream now. There is no science, arts, and commerce. Right, it is said like that. But because of COVID, though the policy was initiated last year and the span of covering all the points of National Education Policy will be from 2021 to 2030-31. So it's a 10-year span where these policies will be implemented, you know, process-wise, step-wise approach will be taken, because they are going to be major decision changers now. So what will happen? Now they say that the streams are not there and aapke paas bahut sari choice hai, aap apne subject combinations bana sakte hain, kar sakte hain, lekin isko schools ko implement karne mein abhi time lagega, and because of COVID, all the schools are not going to implement it immediately. So we have to understand it is going to take some time. So whatever your school is offering right now in terms of streams and subject combinations, you have to consider those things first. Now, it is not important ki aap arts kyun padh rahe ho, science kyun padh rahe ho, and commerce kyun padh rahe ho. Humko ye samajhna hai ki class 11, 12th mein aapko stream choose kyun karni hai. Because ab jo aap select karenge, jo five subjects ka combination aap choose karenge, usko aapko detail mein padhaya jata hai. Ek exposure level uska different hota hai. And wo kahin na kahin aap jo future mein apne liye career choose karna चाह रहे हैं या करना चाहते हैं, आप उससे उसको अलाइन करके देखते हैं, क्योंकि मुझे कल के दिन डॉक्टर बनना है तो ओके, नाउ इट्स टाइम दैट आई टेक साइंस एंड आई स्टडी बायो, क्योंकि उसका जो करियर पाथ है वो बायोलॉजी पढ़ के ही आप आगे पूरा कर सकते हैं. तो सिमिलरली हर करियर पाथ की एक ट्रैजेक्टरी होती है, एंड स्ट्रीम्स आपको वो ट्रैजेक्टरी फॉलो करने में हेल्प करती है. Now, second thing which is going to come in NEP is that class 11th and 12th, jo ab 23 mein jo exams honge ya jo aap board ke exams denge, wo uska pattern thoda sa change ho jayega. Saal mein do bar board ke exams honge. Ek board ke exam, agar aapka kisi mein marks kam aate hain ya aapko improvement chahiye, to aap second time jo board ka exam conduct hoga, aap wo de sakte hain. To unhone board ke exams mein thodi si flexibility ki hai. Most probably this will come be implemented either from the next academic year or maybe 23. This year, as you know, board exams scrap ho gaye hain, class 10th ke bhi, and most likely 12th ke bhi scrap ho jayenge. So this year is a very difficult time, and maybe all the policy things cannot be implemented. Now, third thing which you have to keep in mind regarding this NEP is that aapka jo thoda sa assessment criteria hai wo ab change hone wala hai, kyunki नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ये बोलती है कि बच्चों को
रोट लर्निंग नहीं करनी है, रट्टा मार के पास नहीं होना है, उनका फोकस सिर्फ एकेडमिक्स नहीं है, उनका फोकस आपका ओवरऑल डेवलपमेंट है, आपकी लर्निंग कैपेबिलिटी को बढ़ाना है, आपको कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे काम करना है, आपको एक्सपीरियंशियल लर्निंग पे काम करना है। सो अब जब ये सारे कॉन्सेप्ट्स को एजुकेशन में इंक्लूड किया जाएगा तो आपका थोड़ा सा पैटर्न भी बाद में आगे जाके चेंज होगा, जिसमें असेसमेंट्स का जो क्राइटेरिया है उसको भी चेंज किया जाएगा। दैट वी कैन ऑलवेज डिस्कस लेटर इन डिटेल। आपको स्कूल की तरफ से भी ये सारी इन्फॉर्मेशन बाद में क्लास 11th एंड 12th में एडिशनल काउंसलिंग सेशंस के थ्रू दी जाएगी आपके टीचर्स के थ्रू। बट जो मैं आपको ये बता रही हूँ वो सिर्फ एक जस्ट गिविंग यू अ स्नैपशॉट की क्या क्या चीजें आपको माइंड में रखनी है जब मैं आगे आपसे सब्जेक्ट के बारे में बात करूंगी। सो अब आपके पास आता है कि हम ग्रेजुएशन करते हैं, तो जब आप 11th 12th के बाद हम क्या देख रहे हैं, ग्रेजुएशन लेवल, आप ग्रेजुएट करने जाते हैं, बीएससी बीकॉम बीए इस तरह के आप कोर्सेस करते हैं। ये जो 3 year कोर्सेस थे अब ये 4 years ब्रैकेट में हो जाएंगे एंड ये भी नेक्स्ट 1 या 2 years के बाद इम्प्लीमेंट होगा। तो मे बी लाइकलीहुड है कि आपका बैच जब 23 में पास आउट होगा 12th से, तो हो सकता है कॉलेजेस तब तक 4 year ग्रेजुएट प्रोग्राम में आ जाएं। इसमें बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी एड की गई है, जैसे अगर आपको कहीं ब्रेक लेना है तो वो ब्रेक उस स्टूडेंट को अलाउड है। ये डर आपको नहीं रहेगा कि मेरी डिग्री बीच में छूट जाएगी या मैं ड्रॉप आउट कहलाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं है। अब एक प्रॉपर सिस्टम बनेगा जो 4 year ग्रेजुएट प्रोग्राम है, जिसमें अगर आप सिर्फ 1 year कंटिन्यू करते हैं, आप उस कोर्स को, सपोज आपने बीए किया और आपने कहा मुझे बीए 1 साल के बाद नहीं करना है, मुझे अब कुछ और करना है, तो वो फ्लेक्सिबिलिटी आपको गवर्नमेंट देगी। उसमें आपको एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा 1 साल अपना बीए का फर्स्ट ईयर कंप्लीट करने में। अगर आप 2 साल बाद वापस आके उस प्रोग्राम को दोबारा ज्वाइन करना चाहते हैं, वो फ्लेक्सिबिलिटी भी आपको मिलेगी, आप दोबारा आके वो ग्रेजुएशन प्रोग्राम कंटिन्यू कर सकते हैं। सेकेंडली, अगर आप 2 साल करते हैं अपना बीए प्रोग्राम, आप कहते हैं नहीं अब मैं छोड़ दूंगा, मेरे से नहीं हो रहा है, या मुझे चेंज करना है, मुझे नया सब्जेक्ट पढ़ना है, तो उसमें आपको डिप्लोमा मिलेगा, आपका ईयर वेस्ट नहीं जाएगा, आप जो पढ़ रहे हैं वो आप पढ़ते रहेंगे। अगर आप 3 years का प्रोग्राम कंप्लीट करते हैं बीए का, तो आपको बीए की डिग्री प्रॉपर मिलेगी जैसे अभी मिलती है। अगर आप 4th year में जाते हैं, आप 4 साल पूरे करते हैं, तो आपका बीए प्रोग्राम जो होगा वो बीए प्रोग्राम की डिग्री विथ रिसर्च होगा। सो आगे जाके अगर आपको पीएचडी करनी है तो बीच में एमफिल आपको नहीं करना पड़ेगा। तो ये एक बेसिक ब्रॉड लाइन है कि ग्रेजुएशन आपका बैच जब तक पहुंचेगा 23 में करने के लिए, तब तक मोस्ट ऑफ द कॉलेजेस इसको अडेप्ट कर चुके होंगे और ये फ्लेक्सिबिलिटी आपको ऑफर होगी, राइट? सो ये एक बेसिक ब्रॉड गाइडलाइंस है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की। नाउ आई विल कम बैक अगेन टू योर क्लास 11th सब्जेक्ट सिलेक्शन पार्ट। अब आपको पता है कि आपको आर्ट्स है, ह्यूमैनिटीज है, सॉरी साइंस है और कॉमर्स, ये 3 streams आपके स्कूल में अवेलेबल हैं। सब्जेक्ट की लिस्ट आपको आपके स्कूल से प्रोवाइड करी गई है। आपको किन चीजों का ध्यान रखना है अपना सब्जेक्ट सिलेक्शन करने के लिए, राइट? सो सबसे पहली चीज जो आपको अपने ध्यान में रखनी है वो कि आपका अपना एप्टीट्यूड और इंटेलिजेंस लेवल क्या है, आप किस सब्जेक्ट में कैसा परफॉर्म करते आए हैं, आपने क्लास 8th, 9th, and 10th पिछले 3 सालों को आप अपना क्राइटेरिया बनाइए टू सी कि विच सब्जेक्ट्स आर योर स्ट्रेंथ एरियाज एंड विच सब्जेक्ट्स रिक्वायर्स इंप्रूवमेंट। लाइक सपोज आप इंग्लिश में बहुत अच्छे हैं, तो इंग्लिश तो आपका कंपलसरी सब्जेक्ट रहने वाला है। अब इंग्लिश के अलावा आपका इंटरेस्ट, सपोज आप बोलते हैं मुझे हिस्ट्री बहुत अच्छी लगती है, बट एट द सेम टाइम आपको साइंस में भी प्रॉब्लम नहीं है, या आप मैथ्स भी अच्छी कर लेते हैं, या आपको ज्योग्राफी भी पसंद है। ये ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आप पिछले 8-9 सालों से ये सारे सब्जेक्ट्स पढ़ते आए हैं एंड पढ़ते पढ़ते एक नॉर्मल इनहेरेंट इंटरेस्ट डेवलप हो जाता है। लेकिन अब वो टाइम है जब आपको एलिमिनेट करना शुरू करना है कि मेरा इंटरेस्ट एरिया किस में ज्यादा है और किस में थोड़ा सा कम है। इट कुड बी जस्ट एज लिटिल एज 5% और 10%, राइट? सो फर्स्ट यू हैव टू आइडेंटिफाई योर स्ट्रेंथ सब्जेक्ट एरियाज। लाइक ओके, आई एम गुड इन हिस्ट्री मोर देन ज्योग्राफी, I am better in physics and chemistry, but I require a little more effort in mathematics. I am good with computer science. तो ऐसे करके पहले तो आप अपना aptitude, अपने academic scores के basis पे आप अपने subjects को eliminate करके एक list बनाइए। Second चीज जो आपको find out करनी है वो ये है कि आपका जो, अगर आपको ज्यादा careers के बारे में पता है या आप aware हैं
या आपके दिमाग में बचपन से है या आप पढ़ते आए हैं कि हाँ मेरे को लॉ करना है या मुझे डॉक्टर बनना है या मुझे इंजीनियरिंग करनी है या मुझको नो क्रिएटिव आर्ट्स में जाना है, अगर आप में ये क्लैरिटी ऑलरेडी है तो इन करियर्स के बारे में रिसर्च करके इनके साथ जो सब्जेक्ट्स अलाइंड होते हैं पहले आपको वो फाइंड आउट करना पड़ेगा कि अगर मुझे आज के दिन लॉ करना है तो मुझे कौन कौन से सब्जेक्ट्स आज की डेट में पढ़ने की जरूरत है। मैं साइंस पढ़ के क्या लॉ करने जाऊंगा, मैं ह्यूमैनिटीज पढ़ के लॉ करने जाऊंगा या मैं कॉमर्स पढ़ के लॉ करने जाऊंगा, विच इज द आइडियल वे टू गेट इन टू लॉ, दैट यू हैव टू फाइंड आउट। नाउ इट इज नॉट वेरी इजी कि आप अभी से डिसाइड कर लें कि हाँ मुझे लॉयर बनना है, अनटिल अनलेस आपने अपने घर में या तो आपके फादर लॉयर हैं या आपने किसी को क्लोजली देखा है कि हाँ वो लॉ कर रहे हैं, आपके बड़े ब्रदर हैं, सिस्टर हैं, आई एम जस्ट टेकिंग दिस एज एन एग्जांपल। सो आप उनसे बात करिए, जो लोग ऑलरेडी उस फील्ड में हैं उनसे आप थोड़ा उस करियर के बारे में जानकारी करिए। इंटरनेट पे सारे बच्चे बैठते हैं, इंटरनेट पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन हर करियर के बारे में अवेलेबल है, उसको डिटेल में पढ़ के थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए कि अगर मैं लॉ पढ़ने जा रहा हूं तो लॉ के लिए एकेडमिक रिक्वायरमेंट ये है और पर्सनालिटी रिक्वायरमेंट क्या है, क्या मैं एक अच्छा लॉयर बन सकता हूं, एक अच्छा लॉयर बनने के लिए मुझे एज अ पर्सनालिटी मेरे अंदर क्या क्या होना चाहिए। आपके अंदर अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए, आपके अंदर अच्छी आर्ग्यूमेंट करने की एबिलिटी होनी चाहिए, आप थोड़े से सोशली एक्टिव होने चाहिए, आपको कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज थोड़ी सी क्लियरली समझ में आनी चाहिए, आपको थोड़ा सा मेमोरी आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए क्योंकि लॉ एज अ सब्जेक्ट जो है आपको बहुत सारी चीजें याद करनी पड़ती हैं, तो क्या आप उतना मेमोराइज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो जब आप इस तरीके के एट्रीब्यूट्स को अपने करियर सिलेक्शन या सब्जेक्ट्स के साथ जोड़ना शुरू करेंगे तो आपको थोड़ा सा इजी हो जाएगा टू फाइंड आउट कि ओके ये एक ऐसा करियर है जिसमें मैं जा सकती हूँ, तो आप उसको साइड में लिख लीजिए कि ओके दिस इज माय फर्स्ट ऑप्शन। ऐसे करके 3-4 करियर ऑप्शंस आपको अपने लिए फाइंड आउट करने हैं, राइट। तीसरी चीज क्या होती है कि कोई भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन जो है वो बहुत ब्रॉड होता है, कहने को हम 5 सब्जेक्ट पढ़ते हैं बट इट मे लीड टू 50 करियर ऑप्शंस। नाउ एट दिस एज इट इज नॉट वेरी इजी टू फाइंड आउट कि व्हाट इज द आइडियल करियर फॉर मी, बहुत मुश्किल है। अभी आप यहाँ पे ऐसे ऐसे बच्चे होते हैं जो 25 साल 26 साल के भी हो गए हैं, ऑलरेडी पोस्ट ग्रेजुएशन कर चुके हैं, अंडर ग्रेजुएशन कर चुके हैं, तब भी उनके अंदर वो क्लैरिटी नहीं आ पाती है क्योंकि हम अपने आप को सिर्फ एग्जाम एकेडमिक मार्क्स और अपने रिजल्ट के बेसिस पे हमेशा अपने आप को जज कर रहे हैं। हम अपने आप को एज अ पर्सन नहीं देख रहे कि मेरे अंदर एज अ पर्सन क्या क्वालिटीज हैं, मेरे क्या स्किल एरियाज हैं, मैं किस चीज में अच्छा हो सकता हूँ, मेरा क्या मैं खेलने में अच्छा हूँ, एज अ स्पोर्ट्समैन मैं अच्छा हूँ या मैं आर्ट्स में बहुत अच्छी हूँ, मैं ड्राइंग में अच्छी हूँ, मैं डिबेट अच्छी कर सकती हूँ, मैं एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में एक्टिव रहती हूँ, मैं पार्टिसिपेट अच्छा कर सकती हूँ, मुझे कम्युनिकेशन स्किल्स मेरी बहुत स्ट्रांग है। तो इस तरीके की चीजों को आपको आइडेंटिफाई करना है, इसको हम कहते हैं स्ट्रेंथ एरियाज। मेरी एनालिटिकल स्किल्स कैसी हैं कि अगर मुझे कोई कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम दी जाती है तो क्या मैं उसको डिटेल में जाके एनालाइज कर पाती हूँ, क्या अंदर मेरे अंदर ये स्किल है, या जब तक मैं उसको याद करके कॉपी में नहीं लिख लेती हूँ वो मेरा तरीका है याद करने का। तो ऐसे करके आपको अपने स्ट्रेंथ एरियाज को आइडेंटिफाई करना है, ऐसे ही आपको अपने वीक एरियाज को भी आइडेंटिफाई करना है। वीकनेस इसका मतलब ये नहीं कि मुझमें कोई प्रॉब्लम है, नहीं, वीक एरिया का मतलब ये होता है कि ओके मेरी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी है बट मुझे अपनी फ्लुएंसी पे थोड़ा सा काम करना है, या मेरी ग्रामर थोड़ी सी वीक है, मुझे अपनी ग्रामर थोड़ी सी और इम्प्रूव करनी है, मैं मैथ्स मुझे कॉन्सेप्ट समझ में आता है लेकिन मेरी प्रैक्टिस मुझे ज्यादा चाहिए, आई नीड टू स्पेंड मोर टाइम। ये हमारे वीकनेस होते हैं। वीकनेस ये नहीं होती कि मेरे अंदर कोई प्रॉब्लम है, कमजोरी है और मैं उससे डर जाऊं, नहीं, हमें अपने स्ट्रेंथ एरियाज को और वीकनेसेस को आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है, और ये एक बहुत अच्छी एज होती है जब आप इस चीज को कर सकते हैं। इसमें आप अपने पेरेंट्स की हेल्प लीजिए, इसमें आप अपने ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, अगर आपके बड़े ब्रदर सिस्टर्स हैं उनकी हेल्प लीजिए, और अपने टीचर्स की हेल्प लीजिए कि मैम मुझे नहीं समझ में आ रहा, आप मुझे देखते हो, आप मुझे बताओ कि मेरा स्ट्रॉन्ग एरिया कौन सा है, कैन डू आई हैव इट और नॉट। सो ये आपको एक कॉन्फिडेंस देता है कि नहीं, ओके एज अ स्टूडेंट आई एम 80% ऑन दिस साइड, ये मेरे स्ट्रॉन्ग एरियाज हैं और ये मेरे वीक एरियाज हैं जिस पे मुझे मेहनत करनी है, राइट। अब तीसरी चीज आती है कि सपोज हमने बोला मुझे पीसीएम पढ़ना है, साइंस के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर है कि सब लोग चाहते हैं कि हमारा बच्चा साइंस लेके 11th 12th करे,
राइटली सो, क्योंकि साइंस एक ऐसी फील्ड है जो आपको मैक्सिमम करियर ऑप्शंस आज की डेट में देती है, बिकॉज द इंटायर वर्ल्ड इज मूविंग टुवर्ड्स अडॉप्टिंग टेक्नोलॉजी. तो जहां टेक्नोलॉजी की जब हम बात करते हैं तो कंप्यूटर साइंस एंड मैथमेटिक्स दीज एंड साइंस दीज आर थ्री ब्रॉड सब्जेक्ट्स जो हमारे दिमाग में आते हैं. एंड इसमें कोई डाउट नहीं है कि नेक्स्ट 10 इयर्स दिस इंटायर ग्लोबल इंडस्ट्री इज गोइंग टू मूव टुवर्ड्स मोर अडेप्टेशन ऑफ टेक्नोलॉजी एंड एडवांस टेक्नोलॉजी की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं. तो अगर हम पीसीएम पढ़ रहे हैं तो हमें सिर्फ इंजीनियर बनने के लिए पीसीएम नहीं पढ़ना है, वो क्राइटेरिया नहीं है. इंजीनियरिंग इज जस्ट द फर्स्ट स्टेप. एंड अब जो इंजीनियरिंग है वो एडवांस इंजीनियरिंग में कन्वर्ट होती जा रही है, क्योंकि एआई मशीन लर्निंग जैसे एडवांस टेक आपको आगे जाके पढ़ने पड़ सकते हैं. सो पीसीएम पढ़ने में प्रॉब्लम नहीं है. कोई भी बच्चा जिसने 10th तक अच्छे से साइंस एंड मैथ्स पढ़ी है, जिसका एक बेसिक एप्टीट्यूड है साइंस की तरफ, इंटरेस्ट है, झुकाव है, वो बच्चे अच्छे से अपना मैथ्स एंड साइंस पढ़ सकते हैं 11th 12th में. तो एक तो जो मैथ्स को लेके डर है या साइंस को लेके डर है, वो डर आप निकाल दीजिए. डरने से कोई चीज का सलूशन नहीं मिलता है. हाँ, अगर हमें इंटरेस्ट नहीं है, अगर मुझे साइंस बचपन से अच्छी नहीं लग रही है या मुझे मैथ्स में प्रॉब्लम आ रही है, मुझे स्ट्रगल करना पड़ रहा है, मुझे ट्यूशंस की हेल्प लेनी पड़ रही है, देन इट इज अ मैटर ऑफ कंसर्न वेयर यू नीड टू सी कि अगर मैं 11th 12th में मैथ्स एंड साइंस पढ़ूंगा तो मैं आगे इसको कर पाऊंगा कि नहीं. ये एक रियलिस्टिक आपका अप्रोच होना चाहिए. यहाँ पे पेरेंट्स को भी, मैं यहाँ पे बहुत सारे पेरेंट्स आज जुड़े हुए हैं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि पीसीएम को लेके बच्चों को प्रेशराइज मत करिए. हाँ, आप उनको गाइड जरूर करिए कि उनके लिए पीसीएम अभी तक वो कैसा परफॉर्म करते आए हैं, उनका इंटरेस्ट लेवल कैसा है, और आगे अगर वो पीसीएम लेते हैं तो अगर उनको हेल्प की रिक्वायरमेंट है तो आप कितना हेल्प कर सकते हैं. घर में उन्हें कोई पढ़ा सकता है कि नहीं, उनको रेगुलर कोचिंग या ट्यूशन की अगर जरूरत है तो वो आप एक्सेस दे सकते हैं या नहीं. स्कूल की तरफ से पूरा सपोर्ट होता है, बट दिस ईयर इवन बिकॉज ऑफ कोविड फिजिकल क्लासेस नहीं हो पा रही हैं, सारा कुछ ऑनलाइन चल रहा है, तो बच्चों को सेल्फ लर्निंग ज्यादा करनी पड़ेगी, खुद से मेहनत ज्यादा करने की जरूरत है. तो इट इज नॉट दैट पीसीएम इज डिफिकल्ट, ओनली थिंग इज विद पीसीएम यू नीड मोर डिसिप्लिन. You need to look at it from a point of view कि वो मेहनत मांगती है वो स्ट्रीम. आप उसको कैजुअली लेके अगर पीसीएम पढ़ेंगे तो आप स्ट्रगल करेंगे. तो अगर आप हार्डवर्किंग हैं, डेडिकेटेड हैं, आप बहुत फोकस्ड हैं कि हाँ मैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स पढ़ सकता हूँ, मुझे सिर्फ थोड़ी सी हेल्प चाहिए, यू कैन गो फॉर दिस, देर इज नो प्रॉब्लम इन दैट. लेकिन अगर इंटरेस्ट नहीं है, सिर्फ किसी के कहने पे पीसीएम मत लीजिए. उसका ऑल्टरनेटिव मैं आपको बताऊंगी कि पहली बात, पीसीएम में फिजिक्स एंड केमिस्ट्री बहुत कोर सब्जेक्ट होते हैं, कोर साइंसेस के सब्जेक्ट होते हैं जो कि आगे चल के रिसर्च बेस्ड हो जाते हैं. उसमें आपको डायरेक्ट प्लेसमेंट नहीं मिलती है जब तक आप एडवांस स्टडी नहीं करेंगे. एक लाइन होती है बीटेक की कि आप इंजीनियरिंग करने चले गए, लेकिन इंजीनियरिंग भी सबका फोर्टे नहीं होगा. वो आपको 12th के एंड में जाके थोड़ा सा रियलाइज होगा कि आप इंजीनियर बनना चाहते हैं या नहीं बनना चाहते हैं. इट इज टू अर्ली टू डिसाइड दैट आई जस्ट वांट टू डू इंजीनियरिंग. अभी आपको 11th के 2 semester लगेंगे टू अंडरस्टैंड योर सिलेबस. क्लास 10th से क्लास 12th के सिलेबस, 11th के सिलेबस में एक क्वांटम लीप आता है. एक सिलेबस में एक डिफिकल्टी लेवल इंक्रीज होता है, थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज होती है. तो आपको 6 महीने बहुत मेहनत करने की जरूरत है, चाहे आप कोई भी स्ट्रीम लेंगे, क्योंकि सिलेबस आपका एक्सपैंड करेगा. So, इससे डरना नहीं है. इसको बच्चे क्या होते हैं, कैजुअल हो जाते हैं क्लास 11th में कि अभी तो हमने इतनी पढ़ाई की है, 10th की बोर्ड एग्जाम्स थे, इतना प्रेशर था, लेट मी टेक 11th एज अ वेरी कूल ईयर. ठीक है, इट्स गुड, आप कूल ईयर लीजिए, लेकिन आपका सिलेबस कंटेंट इंक्रीज होता है तो आपको अपने सब्जेक्ट्स को ज्यादा ध्यान से पढ़ने की जरूरत है. ये मैं आपको हर चीज के लिए बोलूंगी, चाहे आप कॉमर्स लीजिए, आर्ट्स लीजिए, चाहे साइंस लीजिए. क्लास 11th का फर्स्ट सेमेस्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसको निग्लेक्ट मत कीजिएगा. क्योंकि अगर आपने उस वक्त वो सब्जेक्ट्स में पकड़ नहीं हासिल की, आपको आगे प्रॉब्लम होगी, फिर आप 12th में स्ट्रगल करोगे. सो इट्स लाइक पीसीएम अगर हम ले रहे हैं, मैं अभी आपको आगे बताऊंगी कि पीसीएम के थ्रू आप कौन कौन सी लाइन्स में आगे आप जा सकते हो. नाउ पीसीएम आपको क्या एडवांटेज देता है? PCM आपको एडवांटेज देता है कि आपकी एनालिटिकल स्किल्स, कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स में हेल्प करता है.
मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आगे जाके आपको हर करियर फील्ड में, बिकॉज ऑफ न्यू सॉफ्टवेयर्स कमिंग इन, बहुत सारे सॉफ्टवेयर टूल्स यूज होते हैं आजकल, आप किसी भी फील्ड में जाएंगे, चाहे आप सेल्स में जाएंगे, चाहे मार्केटिंग में जाएंगे, चाहे आप इंजीनियरिंग में जाएंगे, कुछ सॉफ्टवेयर्स के बेसिस पे ही आजकल आप जॉब करते हैं। तो वो जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं उनमें कहीं ना कहीं अगर आपके पास मैथ्स का बैकग्राउंड है तो वो आपको काफी हेल्प करता है टू अंडरस्टैंड इट। तो मैथ्स अगर आपका फोर्टे है, अगर आप उसका स्ट्रेंथ बनाते हो तो आगे आपको बहुत एडवांटेज मिलेगा। लेकिन अगर नहीं है, आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी लेके पढ़ रहे हैं, दैट मीन्स आपका फोकस इज मोर टूवर्ड्स मेडिकल लाइन और बायोटेक्नोलॉजी और एसोसिएटेड साइंसेस जो बायोलॉजी की फील्ड से जुड़ी हुई हैं। आगे जाके आप उसको जूलॉजी के साथ जोड़ सकते हो, एनवायरमेंटल साइंस के साथ जोड़ सकते हो, बॉटनी के साथ जोड़ सकते हो। तो ये कोर साइंसेस की जो फील्ड है, जैसे मैंने बोला, रिसर्च ओरिएंटेड हो जाती है। अगर आपको मेडिकल का एग्जाम देना है तो आपको नीट का एग्जाम देना पड़ता है आगे जाके, जो मेडिकल एंट्रेंस का पेपर होता है जिसके बेसिस पे आपको मेडिकल कॉलेजेस मिलते हैं। तो अगर आप बायो लेके पढ़ रहे हैं तो बायो इज अ कोर मेडिकल फील्ड विथ, अब हेल्थ केयर सर्विसेज कोविड की वजह से बहुत ज्यादा हमारे यहाँ डिमांड में हो गई। अगर आप देख रहे होंगे इस वक्त हम सिर्फ हेल्थ केयर की बात करते हैं, राइट? तो आगे ऐसा नहीं है कि अगर आप डॉक्टर नहीं बनते हैं तो आपके लिए बायो बेकार है। हेल्थ केयर के बहुत सारे एसोसिएटेड फील्ड आ गए हैं जिसमें अगर आप बायोलॉजी लेके पढ़ेंगे तो वो आपको आगे हेल्प करेगा, राइट? सो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक या दो करियर ऑप्शन आपने लिए और अगर वो नहीं हुआ तो आप डिप्रेस हो गए या आपको फ्रस्ट्रेशन हो गया। नहीं, चॉइसेस बहुत सारी हैं, अनलिमिटेड हैं। आपको सिर्फ एक बार फाइंड आउट करना है नेट पे बैठ के कि ओके फॉर दिस करियर ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अब हम आते हैं टुवर्ड्स ह्यूमैनिटीज। ह्यूमैनिटीज में ज्यादातर सब्जेक्ट आप पढ़ते हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, इंग्लिश, एंड एक फिफ्थ सब्जेक्ट में आप मैथ्स ले सकते हैं या आपके स्कूल में जो भी आपको चॉइस मिल रही है वो आपको अवेलेबल होती है। जनरली कंप्यूटर साइंस है, फिजिकल एजुकेशन है, मैथमेटिक्स है। नाउ मैथ्स अगर आप यहाँ पे भी रखते हैं तो वो एडवांटेज मिलेगा। कंप्यूटर साइंस अगर आप ह्यूमैनिटीज के साथ पढ़ते हैं यहाँ पे आपको फिर एडवांटेज मिलेगा, क्योंकि एज आई सेड आगे जाके करियर फील्ड आप कोई भी लेंगे टेक्नोलॉजी आपको साथ में रहेगी, तो बिना टेक्नोलॉजी के नॉलेज के आप आगे काम नहीं कर पाएंगे। तो इट्स बेटर दैट यू चूज कंप्यूटर साइंस एज वन ऑफ द सब्जेक्ट्स इन फॉर ह्यूमैनिटीज ऑल्सो। थोड़ा सा आपको कंप्यूटर साइंस में मेहनत करने की जरूरत होती है। जनरली हम सोचते हैं कि हम एक सब्जेक्ट अपना थोड़ा सा लाइट रखें तो हमारा रिजल्ट अच्छा आएगा, मुझे थोड़ी मेहनत मेरी बच जाएगी, मैं थोड़ा और सब्जेक्ट पे फोकस कर पाऊंगा। बट रिजल्ट ओरिएंटेड बहुत ज्यादा अपने आप को मत करिए कि मुझे 90 प्लस ही लाना है, 95 प्लस लाना है और मैं टॉप उसमें रहना है, क्योंकि अब 23 जब आप पास आउट होंगे कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम्स होंगे किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए, मेरिट बेस्ड एडमिशंस खत्म हो जाएंगे। जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी में अब सिर्फ मेरिट रैंकिंग पे एडमिशन होता है, तो दिस ईयर ऑल्सो यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम वॉज प्लान टू बी कंडक्टेड, लेकिन कोविड की वजह से अभी तक डेट्स नहीं आई हैं, इसलिए वी डोंट नो कि इस साल इम्प्लीमेंट होगा या नेक्स्ट ईयर होगा। लेकिन फॉर श्योर जब तक आपका बैच 2012 में निकलेगा तब मान के चलिए आप मेरिट बेस्ड एंट्रेंस मेरिट बेस्ड एडमिशंस नहीं लेंगे, आप एंट्रेंस बेस्ड एडमिशंस में ही जाएंगे। चाहे आप यूनिवर्सिटीज के थ्रू जाएं, चाहे प्राइवेट कॉलेजेस में जाएं, सबके अपने एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं। तो फोकस लर्निंग पे करिए, फोकस स्किल डेवलपमेंट पे करिए, फोकस अपने सिर्फ 90-95 वाले उसमें अपने आप को रख के मत करिए, क्योंकि वो आपको ज्यादा परेशान करेगा, राइट? तीसरा, ह्यूमैनिटीज की जो फील्ड्स होती हैं, ज्यादातर एक मिसकंसेप्शन होता है कि ह्यूमैनिटीज अगर हम पढ़ते हैं तो हमारी करियर चॉइस लिमिटेड हो जाती है। ऐसा नहीं है, ह्यूमैनिटीज अब बहुत ज्यादा डिमांड में है, क्योंकि ह्यूमैनिटीज के जो सब्जेक्ट students, अगर आपको जो भी questions होंगे, once I finish this, I will take all the questions one by one. So just give me 5 more minutes. I'll just finish with this brief whatever I'm telling you. So I'll take the questions also if you have any doubts. So basically what I was saying that humanities में जो आपको options मिलते हैं
वो बहुत ज्यादा डिमांड में है क्योंकि ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट्स आपको सोशल एनवायरनमेंट से जोड़ते हैं, सोसाइटी से जोड़ते हैं, आपको सोसाइटी के बारे में बताते हैं, आपके चारों तरफ क्या हो रहा है, आपका जो कल्चर है, जो ट्रेडिशंस हैं, सोसाइटीज कैसे इवॉल्व होती हैं, सोसाइटीज के क्या बिहेवियर होते हैं, लोग कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं, बेसिकली ये सारी चीजें हम इन सब्जेक्ट्स के थ्रू सीखते हैं. सो जो ह्यूमैनिटीज के थ्रू सोशल स्किल्स डेवलप होती हैं. एंड समवेयर कोई भी इंडस्ट्री में आगे जो आप 20 साल 30 साल जो भी आप काम करेंगे एक्स वाई जेड फील्ड में, ये स्किल्स आपको हेल्प करती हैं टू डू योर जॉब इन अ बेटर मैनर. अब जितने भी डिजाइनिंग के फील्ड्स हैं, आप चाहे फैशन डिजाइनिंग करिए, इंटीरियर डिजाइनिंग है, फुटवेयर डिजाइनिंग है, एनिमेशन है, वीएक्स है, एआर वीआर जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है, जितने डिजाइनिंग बेस्ड कोर्सेज हैं, ये सारे आप ह्यूमैनिटीज लेके कर सकते हैं. आपको अपने आप को, क्योंकि अगर आप क्रिएटिव बेंट ऑफ माइंड के हैं, आपका आर्ट्स में इंटरेस्ट है, आपका परसेप्शन अलग है,